सूरज के किरणों सा नदियों से गहरा, ये हवा में बहरा भटकता क्या ख्वाब है जो मेरा ये सपना, ये शैतानी चेहरा, ये दिल से जो सोना सिर्फ घर में ही सोका, ना जागे ना सोता, ना हंसता ना रोता, क्यों मैं ही अनोखा, क्यों मैं ही इकलौता। उसने है देखा जो मुझ में, ये सोपा है पूरा भरोसा, ये कश्ती ना डूबे ला आंधी या तूफा। नस में दस मेरे हिमाल के चट्टान से निकले ये कश्मेरे, सब तेरे सच होते कसमें तब बस में